हेलो दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसी के बारे में। जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि अभी जो है गर्मी का सीज़न चल रहा है, तो हमारी गाड़ी में सबसे पहले एसी जो है रिपेयरिंग कराना हमें बहुत ज़रूरी है। जैसे कि एसी सर्विसिंग, एसी रिपेयरिंग या उसकी गैस चलानी बहुत ज़रूरी होती है। अभी हमारी दुकान खुल गई है आपके शहर गोला गोकरणनाथ में। हमारा पता है कोटार बाईपास टीकेज स्कूल के सामने गोला गोकरणनाथ। हमारे यहाँ आपके किसी भी गाड़ी का डायग्नोसिस करा सकते हैं। कंप्यूटर के द्वारा चेक की जाती हैं सारी गाड़ियाँ, उसके बाद जो है गैस को फिलिंग किया जाता है।